वर्तमान भारत में बार्ड फ्लू रोग बढ़िबार लागिछि। तेबे आसंतु जानिबा एही बार्ड फ्लू रोगर लक्षण गुड़िक। जदि पक्षी मानकर आखि कान नाकरू पानी बाहरे श्वासक्रिया करिबारे समस्या देखा दिए, परगुड़िक फुलिला भली देखा जाए, पक्षीटी चली न पारि गोटे स्थान में दीर्घ समय धरी पड़ी रहे एवं अंडा देवार परिमाण कमी जाए, तेबे संभावना थाए कि पक्षीटी बार्ड फ्लू द्वारा संक्रमित। सेहीपरि मनुष्य मानकर ठंडा, ज्वर, काश, मुंडबिंधा, शरीर पीड़ा, निश्वास नेबारे समस्या, बांती, डायरिया एवं हार्टबिटर वृद्धि आदि बार्ड फ्लूर लक्षण। जदि आपणक ठारे एपरि किछि भी लक्षण देखा जाए, तेबे तुरंत डाक्तरक सह परामर्श करंतु। बार्ड फ्लू केउ भूताणु द्वारा होइथाए कमेंट सेक्शन रे जणांतु। वीडियो को अतिमात्रा लाइक एवं शेयर करने सहित आम चैनल खांटी ओडिया फैक्ट्स को सब्सक्राइब कर दियंतु।